हेलो दोस्तों, क्या हाल है। मेरा नाम है जॉनी, आप देख रहे हो जॉन टेक थेरेपी। स्वागत है आपका अपनी एक और नई वीडियो में। और गाइज आप देख सकते हैं ये है गोवो का 5.1.2। एक मिनट, ये कब हुआ? तो भाई गोवो भी सोचता होगा भाई ये कब हुआ हमारे साथ। भाई ये हुआ है कुछ दिन पहले, जब ये दोनों प्रोडक्ट मेरे आउट ऑफ वारंटी है। तो मैंने सोचा कुछ ना कुछ एक मतलब खतरनाक हरकत करी जाए, तो तुम्हारे भाई ने कर दी। तो आप देख सकते हैं गोवो 950 का सबवूफर, ये है गोवो 900 का। लेकिन जो अगली वीडियो आएगी वो होगी गोवो 900 विद 2 सबवूफर्स। बट आज ये है गोवो 950 एंड आप देख सकते हैं सबूत इसके ये छोटे छोटे सेटेलाइट स्पीकर्स। पीछे से भी आपको दिखा देता हूँ, ये देखो भाई, ये रहा इसका पीछे से आप देख सकते हैं, ये गोवो 950। तो भाई काफी लोग बोल रहे थे कि इसका बोर्ड उड़ जाएगा, ये उड़ जाएगा, वो उड़ जाएगा। मैंने इसको एक्चुअली रिस्क लेके बिना रिकॉर्डिंग करते हुए मैंने इसको लगातार 3 घंटे प्ले करा है। उड़ा तो नहीं, हो सकता है, मतलब हो सकता है कि लक अच्छा हो। ठीक है, तो आप ये चीजें ट्राई मत करना, बस एंजॉय करा करो एक्सपेरिमेंट्स। आप देख सकते हैं इतना अच्छा लग रहा है वैसे। तो भाई अगर गोवो ने इसको लॉन्च कर दिया ना ऐसे कुछ, तो भाई हो सकता है गोवो अब मेरी वीडियो देख के आइडिया चुरा लें और कुछ ऐसा ही लॉन्च कर दें। और तो समझ जाना गोवो वाले मेरी वीडियो देखते हैं। तो भाई इसकी लाउडनेस वाउडनेस का तो देखो कुछ ऐसा कुछ है नहीं, इतना फर्क पड़ा नहीं है। सबवूफर दोनों को बराबर पावर मिल रही है। लेकिन जो गोवो 900 में आउटपुट आता है वो गोवो 950 में नहीं आ पा रहा है, क्योंकि इसकी जो बेस की आईसी वगैरह है, एम्प वगैरह है, वो 900 के मुकाबले काफ़ी वीक है। तो यार अपना ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, अपना गाने सुनते हैं कि इसमें फ़र्क क्या है। और टाइम दिखाता हूँ, ये दिन के 11 नहीं है भाई, ये रात के 11 है। ठीक है, ये रात के 11 बज रहे हैं। तो अब एक काम करते हैं, अब थोड़े यार गाने वाने हो जाए, सुनते हैं मीडियम वॉल्यूम पे कि कैसी परफॉर्मेंस है इसकी। तो गाइस कंटिन्यू करते हैं अपना पहला गाना, तो देखते हैं कैसे रिस्पॉन्स है इसका।
something important. I waited a long time for this team up. Whoever you think I am, you got the wrong guy. जाते ही वो आएगा। कौन आएगा? वही जिसने उस वेश्या को मारकर स्त्री बनाया था, जिसे इतिहास सिर्फ एक नाम से जानता है। सरकटे के बारे में हम क्या जानते हैं? कटा हुआ है। वाह, ठीक है भाई। इसको अभी का अभी आईएएस घोषित कर दो। थैंक यू लता भैया। You may be Captain America. तो भाई हमने काफ़ी गाने काफ़ी मूवी ट्रेलर देख लिए। जो मेन बात है ना, अब ये बात आती है कि अपना जो एक्सपेरिमेंट है करना वर्थ इट था कि नहीं। तो भाई अगर आपने ओरिजिनल गोवा 950 सुना है, आपको पता होगा कि उसकी बेस एंड थोड़े मिड्स हल्के से क्रश हो जाते हैं जब ज़्यादा लाउडनेस हो जाती है, और बेस तो इसकी बहुत ही बैलेंस साइड रहती है। ऐसा नहीं कि बहुत कम फील होगी, बट आपको एक अच्छा एहसास दिला देगी। पर उसको थोड़ा सा इन्हेंस कर दिया हमने अपने गोवा 900 के सबवूफर को मिलाकर, और उस लेवल की पावर तो नहीं आ पा रही, लेकिन मज़ा तो देखो भाई बंद गया पूरा। और रही बात अभी ये गर्म हो रहा है कि नहीं, चेक करता हूं, महसूस करते हैं इसको थोड़ा सा। नहीं भाई गर्म तो नहीं हुआ, ये भी भाई सही बना रखा है। तो यार चलो अपने लिए तो अच्छी बात है। और अगला टेस्ट करेंगे हम अपने गोवा 900 के साथ। अभी उस पर यार काफ़ी, जब मैंने टेप चढ़ाई थी तो उसकी ग्लू छूट गया, तो उसको पूरा साफ़ करेंगे, उसके बाद साफ बनाएंगे। तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइए आपको कैसा लगा इसका साउंड, क्योंकि मेरे को अगर मैं अपनी बताऊँ ना, जो ओरिजिनल गोवा 950 है उसके मुकाबले तो मेरे को लगा कि हाँ भाई गोवा वालों को इसके सबवूफर का कुछ जुगाड़ करना चाहिए। लेकिन अब वो करें तो भाई कंपनी भी क्या ही कर लेगी, क्योंकि इसके जो अंदर बोर्ड है, जो इसका एम्प है, वो इतना पावरफुल नहीं है, या फिर हो सकता है इसी के हिसाब से ट्यून कराऊं। तो भाई जैसे भी यार, अपने आपको तो मज़ा आ गया वीडियो में, ठीक है। अब मिलते हैं भाई नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।